اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. مؤمن مؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی گفتگو کا موضوع مومنین کا احترام ہے. مومن کون ہے؟ مومن ہر وہ شخص ہے کہ جو اللہ، اس کے رسول، رسول کی طرف سے معین شدہ اماموں کو اپنا دینی رہبر، اپنا ولی، اپنا امام سمجھے، قرآن کو اللہ کی کتاب سمجھے اور ضروریات دین پر عمل کرتا ہو، اور اگر عمل نہ بھی کرتا ہو خدا نخواستہ تو اس کا منکر نہ ہو. ایسے شخص کو قرآن مجید میں مومن کہا گیا ہے، اور سورہ حجرات میں اللہ سبحانہ وتعالی آیت نمبر 10 میں ارشاد فرماتا ہے، انما المومنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. جان لو کہ مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں. انما المومنون اخوة، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے مومنین کے درمیان ایمان کی بنیاد پر ایک رشتہ قائم کیا ہے، اور رشتہ اخوت کا رشتہ ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب مہاجرین مدینہ میں آئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے درمیان اخوت کا رشتہ قائم کروایا. یہاں تک کہ انصار نے نہ صرف اس کو واقعی معنی میں اپنا بھائی تسلیم کیا، بلکہ اپنے مال میں آدھا حصہ اس کا قرار دے دیا. ہمارے پاس تاریخ میں یہ ایک عجیب مثال موجود، اور بھی مثالیں ہیں لیکن یہ ابتدائی زمانے کی عجیب مثال ہے، اور قربانی کا وہ جذبہ ہے کہ جو اسلام کی بنیاد پر لوگوں کے دلوں میں ابھرا. ورنہ جو مہاجر آئے تھے بے گھر تھے، بے سامان تھے، اور تھوڑا کچھ نکال کے لا سکے باقی سب چھوڑ کے آ گئے تھے. غربت اور افلاس کا عالم تھا. اور جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے حکم جاری کیا کہ انما المومنون اخوة، اس حکم کی بنیاد پر اخوت کا سسٹم آگے بڑھایا گیا، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو بہت پسند کیا. اور ہاں، حضور اکرم نے مولا کائنات کو اپنا بھائی قرار دیا. اس کے بعد چیزیں آگے بڑھیں. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دین کے اندر بھائی کا بھائی پر بہت بڑا حق ہے. اب یہاں اس بات کو بھی واضح کرتا چلوں، یہ بھائی کا رشتہ چاہے مومن ہو چاہے مومنہ ہو، یہ اخوت کا رشتہ ہر ایک کے ساتھ ہے. یہ نہ کہیں کہ جناب بیوی ہے تو مثلا اب اس سے ہمارا اخوت کا رشتہ کیسے قائم ہو. اور اگر کچھ لوگوں کو یاد ہو تو 18 ذیلج کے اعمال میں ایک عمل صیغہ اخوت ہے، کہ جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ تم قیامت کے دن ہمارے لیے شفاعت کرو گے، اگر میں بیمار ہوں گا تو میرے جنازے پہ مجھے آ کے عیادت کرو گے، اور اگر میرا انتقال ہو گیا تو میرے جنازے میں شرکت کرو گے. اس کے علاوہ آج اس اخوت کی بنیاد پر میں تمہیں تمہارے سارے حق معاف کرتا ہوں. یہ 18 ذیلج عید غدیر کا تحفہ ہے مومنین کے لیے. اور امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہیں اتنی نصیحت کرتا ہوں کہ تم سارے حقوق تو ادا نہیں کر سکتے، کم از کم
तुम्हारे पास लिबास है और उसके पास लिबास नहीं, तो उसके लिए लिबास का इंतज़ाम करो। अगर तुम्हारे पास खाना है और उसके पास खाना नहीं, तो उसके लिए खाने का इंतज़ाम करो। और अगर तुम्हारे पास काम करने वाली नौकरानी है या नौकर है, तो उसके लिए नौकरानी या नौकर का इंतज़ाम करो। यानी इस तरह से कि अपनी चीज़ों को अपने मोमिन भाई के साथ बाँट के रखो। और उसके बाद हम यहाँ पर आके देखते हैं हुज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम फरमाते हैं, अला व इन्नल मोमिनीना इज़ा तहाब्बा फिल्लाह अज़्ज़ व जल्ला व तसाफ़िया फिल्लाह काना कल जसदिल वाहिद। जब मोमिनीन अल्लाह की खातिर मोहब्बत करते हैं और अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मुसाफिया करते हैं या एक दूसरे से दरगुजर करते हैं, तो कल जसदिल वाहिद हो जाते हैं, एक बदन की तरह हो जाते हैं। इदश्ता का अहद उमा मिन जसद ही, अगर एक के बदन में तकलीफ़ हुई तो दूसरा उसकी तकलीफ़ को महसूस करता है और उसकी तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश करता है। आज अगर हम अपने मुआशरे में सूरत हाल देखें तो गैरों की बात तो छोड़ दें, मोमिन पर तोहमत का पूरा बाजार गर्म हो जाता है, मोमिन की जासूसी पूरी तरह से की जाती है, गीबत पे तो हर आलम दिन बात भी करता है लेकिन माशरा उतना ही बुराई की तरफ जाता है। आज हमें फुर्सत के वक्त में सोचना होगा, इसलिए कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम ने फरमाया है कि याद रखो कयामत के दिन तुम्हारे मोमिन भाई से कहा जाएगा कि तुम शफाअत करो और वो तुम्हारी शफाअत करेगा। लोग तो अहले बैत अलैहिस्सलाम की शफाअत पर शक करते हैं और गुफ्तगू करते हैं, लेकिन यहाँ तो मासूम फरमाते हैं कि तुम मोमिन भाई से अपना रबता अच्छा रखो ताकि वो क़यामत में तुम्हारी शफाअत करे। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने मोमिन भाई और बहनों से बेहतर रबता रखें, और ख़ासकर जो मोमिना हमारे घर में अगद के साथ हमारे घर में दाखिल हुई है, और अक्सर घरों में वो हमारे बच्चों की माँ भी बनी है, उसका एहतराम एक बीवी की हैसियत से और एक मोमिना की हैसियत से। और बीवी से भी दरख्वास्त करूँगा कि ठीक है कि रिश्ते का शौहर है लेकिन दीनी भाई है, उसके वालिद भी दीनी भाई हैं, इसके घर वाले भी दीनी भाई हैं, यहाँ उखुव्वत का पैगाम आगे दो, यहाँ मोहब्बत का पैगाम आगे दो। और उखुव्वत और मोहब्बत का पैगाम सिर्फ उसी वक्त दिया जा सकता है कि जब इंसान अफ़ और दरगुजर से काम ले। अगर इंसान तवक्कुआत रखे कि मेरा अपने हुकूक के पीछे जाए, तो फिर वो मोमिन को उस तरह से इज्जत नहीं दे सकता से जिस तरह देना चाहिए। इसलिए इस बात को याद रखें कि वलियाफू वलियस्फहू, माफ़ करो दरगुजर करो। अला तुहिब्बुना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, क्या तुम ये बात पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे। तो उखुव्वत दीनी का पहला तकाजा ये है कि हर मोमिन का एहतराम किया जाए, दूसरा तकाजा ये है कि उसे अपने से बेहतर समझा जाए। चौथे इमाम अलैहि सलाम ने क्या फरमाया कि जब किसी मोमिन बंदे को अपने से ज़्यादा उम्र वाले को देखो तो सोचो कि इसने कितनी इबादतें की होंगी। क्या मतलब है, यानी अपने आप को उससे बेहतर सोचने की कोशिश मत करो, और जब अपने से छोटे को देखो तो सोचो अब इसके गुनाह ही कितने हैं और मेरे गुनाह कितने ज़्यादा हैं। तो यहाँ उखुव्वत और भाईचारे के उनवान को जो दिया गया है कि मोमिन की इज्जत करो, उसका असल हदफ असल मकसद यही है कि हम उनका एहतराम करें अगर उन्होंने गलती की है दरगुजर करें, और अगर हमने उनसे कोई ज़्यादती देखी है तो वलियाफू वलियस्फहू, माफ़ करो दरगुजर करो। क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते हो कि अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे, यानी जब तुम उस मोमिन या मोमिना को माफ़ करते हो तो अल्लाह सुभान व तआला तुम्हें माफ़ कर देता है। और अगर हम उनके मुकाबले में अपने नामे आमाल को देखें तो कितने संगीन हैं। इसलिए अपने हक़ में से काट के उसको दें, अपनी इज्जत की तवक्कात को काट कर उसको इज्जत दें, और फिर देखें कि
आपका दिल अल्लाह सुबहान ताला किस तरह से नूरानी करता है और किस तरह से आप अल्लाह ताला से नज़दीक होना शुरू हो जाते हैं। उम्मीद है इन बाबरकत अय्याम में हम कोशिश करेंगे जहाँ भूखे रहते हैं, जहाँ प्यासे रहते हैं, जहाँ इतनी तकलीफ़ें बर्दाश्त करते हैं, वहाँ पर अपनी रूह पर इस चीज़ की सख्ती करें कि किसी तरह से भी किसी भी अल्लाह के बंदे को जिसके बारे में आपको पता है कि ये मोमिन है उसके साथ न ज़्यादती करें, न उससे तवक्कात बांधें, बल्कि उसकी खिदमत करें, उसका एहतराम करें। नोटिंग सिर्फ अल्लाह ताला के पास हो रही है। अल्लाह ताला हम सब की तौफीकात में इजाफा फरमाए और हमारे दिलों को मुनव्वर करे नूर मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद।